जय श्री राम। जय मेरे पूजनीय गुरु जी को मेरा चरण स्पर्श। राधे राधे। जय श्री कृष्णा। आज मंगलवार है और तारीख 9/5/2023 मई। आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ खांसी की दवाई। जिन लोगों को खांसी सूखी हो जाती है, धसका हो जाता है, मलगम बाहर नहीं आता या खांसते खांसते परेशान हो जाते हैं, उनके लिए खांसी की बहुत अच्छा नुक्ता मैंने लेकर के आया हूँ। आप ध्यान से मेरे वीडियो को देखें और ध्यान से सुनें। केला का पेड़ आपने देखा होगा। केला के पेड़ के तने में से ही ऊपर को पत्ता निकलता है और बहुत ऊंचा चला जाता है। जो पूरा पत्ता सूख करके जमीन में गिर जाए, तने में से ऊपर तक जो पूरा पत्ता उतर जाता है, तने में से ऊपर तक जो पत्ता उतर जाता है, सूख जाता है, उस पत्ते को आप ले आइए। उस पत्ते को आप जो है किसी और अच्छी तरह सुखा करके और उसकी भस्म बना ले, जला देवें। उसे किसी बर्तन में करके और उसमें दिसलाई से आग लगा करके उसकी भस्म बना लें। उसकी भस्म बना करके उसको छान ले, कूट ले और पाउडर बना लें। मतलब आप इतनी बात मेरी समझ गए होंगे। उस केले के सूखे पत्ते को पूरे का आपको भस्म बनानी है जला करके, और उसको मैदे की तरह बारीक कर लेना है। उसको किसी शीशी में भर के रखना है आपको, और किसी चीज़ में नहीं। और देसी शहद लेना है आपको, और देसी शहद एक चम्मच देसी शहद, आधा चम्मच वो दवाई मिला करके, और उसे आप सुबह शाम खाना खाने के बाद चाटिए। आपको ऐसे 1 हफ्ता या 15-16 दिन करना है। आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी, बिल्कुल एकदम ख़त्म हो जाएगी। जैसे मैंने बताया ऐसे ही आप अगर इस नुक्ते को अपनाओगे तो आपकी खांसी बिल्कुल फर्स्ट क्लास ठीक हो जाएगी। इसमें कोई दो राय नहीं है। बस आपको ठंडी चीज़ें नहीं खानी है, कोई भी ठंडी चीज़ नहीं खानी है। गर्म पानी का सेवन करना है और गर्म चीज़ें ही खानी है। गर्म खाना खाना है और ठंडी और बादी की चीज़ कोई नहीं खानी है जब तक आप इस दवाई को यूज करोगे। इसे कोई भी ले सकता, बच्चा, बूढ़ा, बड़ा, छोटा बच्चा, मतलब 1 साल का बच्चे से लेकर और 100 साल तक का आदमी इसको ले सकता है। देसी शहद होना चाहिए, ये ध्यान में रखो। अच्छा शहद, अच्छी क्वालिटी का शहद होना चाहिए। और इसे बना करके कपड़चन करके बिल्कुल बारीक मैदे की तरह इसको बना करके शीशी में भर लो, और आधे चम्मच से कुछ कम और 1 चम्मच देसी शहद इसे मिला करके इसे सुबह शाम खाना खाने के बाद चाटें। रात को सोती बार चाटें, और ज़्यादा खांसी दिन में 1 बार और चाटें। आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आप भली बात ही समझ गए होंगे। केला का पेड़ हर आदमी जानता, हर बच्चा जानता है, और इससे आपको बहुत लाभ मिलेगा। और आपके फेफड़ों में मजबूती आएगी, और फेफड़ों में सें की जो आवाज़ होती है वो ख़त्म हो जाएगी। और आपका नाक जो सूख जाती है वो भी ठीक हो जाएगी। गले में जो खराश हो जाती है वो भी ठीक हो जाएगी। गले में अगर छोटा मोटा सूजन आ जाती है तो वो भी ठीक हो जाएगी। आप मेरे नुक्ते को ज़रूर अपनाइए और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, मेरे ग्रुप में डालें और बहुत लोगों तक पहुंचाएं इसको, जिसको हर आदमी इसका लाभ मिल सके। आज आपके लिए इतना ही बहुत। कल मैं बुधवार को सॉरी गलत बोल गया, इतवार को नहीं बुधवार को आपकी सेवा में फिर हाजिर होऊंगा, कुछ ना कुछ नया लेकर के। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। जय श्री राम,
जय श्री राम, जय श्री राम। आपका श्री राजेंद्र सिंह भाटी गुरुजी, ग्रेटर नोएडा, दादरी, जिला गौतम बुद्ध नगर, उत्तर प्रदेश। जय श्री राम।